हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसे कि आप हमारे पास देख रहे हो, ये हमारे पास एक एम्पलीफायर है। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर में जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिलती है वो हमारी हमिंग की प्रॉब्लम है दोस्तों। जैसे कि आप इसमें देख सकते हो, मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस एम्पलीफायर में किस तरह का हमें साउंड देखने को मिलता है दोस्तों। तो आप प्लीज़ साउंड को एकदम अच्छी तरह से महसूस करना दोस्तों। बल्कि हमारी ये सारी वॉल्यूम हमारी बंद हैं, तब भी आप देख सकते हो हमिंग की प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। क्या दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हो दोस्तों। अब इस हमिंग की प्रॉब्लम को हम किस तरह दूर करेंगे, तो आज की वीडियो दोस्तों इसी को बनवा लिया। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। और दोस्तों वीडियो को हम ज़्यादा लंबा ना करते हुए वीडियो को छोटा ही बनाएंगे, पर आपको छोटी सी वीडियो में सब कुछ समझा देंगे दोस्तों, किस तरह से आप हमिंग को दूर कर सकते हो बिल्कुल आसानी से दोस्तों। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। 521943 का दोस्तों ये एम्पलीफायर है दोस्तों। अब दोस्तों हम इसमें पूरी मतलब इसमें जो प्रॉब्लम को हम इसकी सॉल्व करने के लिए हमको इस तरह का दोस्तों आप देख सकते हो, इसमें हमें ब्लू वायर, जैसे हमने यहाँ पे ब्लू वायर का यूज़ कर रहे हैं। आप किसी भी रंग के यहाँ पर वायर को आप दोस्तों यहाँ पर लगा सकते हो दोस्तों। जैसे तो पहले हम इसकी हमिंग की आपको प्रॉब्लम बता दें दोस्तों। जैसे इसकी हमिंग की प्रॉब्लम हमारी आई क्यों थी। दोस्तों हमारे पास ये एम्पलीफायर का जो आप देख रहे हो दोस्तों, ये हमारे पास बोर्ड है। तो इस बोर्ड में जैसे ये जो हीट सिंक होती है, वो हमारी हीट सिंक को बॉडी से अटैच करना बहुत ही ज़रूरी होता है और बहुत ही इसका मानना होता है। मतलब अगर ये हीट सिंक जो हमारी अगर बॉडी से अटैच हो जाएगी तो हमारी जो हमिंग की प्रॉब्लम वो ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगी। और दोस्तों इस प्लेट में हमारी ये बॉडी मतलब जो हीट सिंक है वो हमारी बॉडी से अटैच नहीं है, तो इसीलिए हमारी इसमें हमिंग आ रही है। और ये ट्रांसफार्मर में अगर आपकी जैसे मान लीजिए अगर आप इसमें एल्युमिनियम का ट्रांसफार्मर लगा दोगे दोस्तों, तब भी आपकी हमिंग आएगी। इसमें एल्युमिनियम का नहीं है, इसमें बेसिक इसमें कॉपर का है। कॉपर में इसमें बार्निश पड़ी होती है, तो इसलिए इसमें इन्वर्टर पे भी हमिंग नहीं आती, ज़्यादा हमिंग नहीं आएगी इन्वर्टर पे भी। और वरना इन्वर्टर बहुत हमिंग आएगी, तो दोस्तों हम इसमें एल्युमिनियम का लगा देंगे। तो अब दोस्तों इसकी हमिंग जो है, इसकी हमिंग का पूरा रास्ता हम आपको बता दें। दोस्तों आप यहाँ पर एक चीज़ देख रहे हो दोस्तों, एक जंपर हमने यहाँ पर इस तरह से आप देख रहे हो, आपको इस तरह से अपनी बॉडी को खरोच लेना है दोस्तों। और आपका जो ग्राउंड यहाँ पर लिखा है GND ग्राउंड, तो GND का मतलब हो गया जैसे हमारी इस प्लेट के यहाँ पे भी ग्राउंड आता है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आप येलो वायर जो दोस्तों लगा हुआ देख रहे हो, वो भी हमारा ग्राउंड से अटैच है। तो ग्राउंड और ग्राउंड दोस्तों हमको क्या करना है, हमको इस वायर को दोस्तों यहाँ पर इस तरह से लगा देना है दोस्तों। पहले दोस्तों आप पेस्ट लगा के इस तरह सोल्डिंग करेंगे तो आपकी बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगी। देखो देख सकते हो दोस्तों। अब दोस्तों हमारा जो ग्राउंड है, जैसे हमारे पास ये वाला दोस्तों हमारा ग्राउंड, दोस्तों हम ग्राउंड पे लगा देंगे। अब दोस्तों और जो हमारा जो बचा हुआ है दोस्तों सिर्फ वो हम यहाँ बॉडी पे लगा देंगे दोस्तों। जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर इस तरह से लगा लिया है दोस्तों। ये लगाने के बाद दोस्तों कंप्लीट हमारे हो गए कनेक्शन। अब दोस्तों आपको यहाँ पर भी अच्छी तरह से यहाँ पर खरोच लेना है दोस्तों, और पेस्ट लगा के दोस्तों यहाँ पर आप जो LED का वायर देख रहे हो दोस्तों ये भी हमारा टूट गया था, इसीलिए हमारी हमिंग आ रही थी, वरना नहीं आती। इसीलिए मैं दोस्तों कह रही है आप इसमें अच्छा वायर लगाएं, मोटा ताज़ा वायर लगाएं। तो ये तो मैंने वैसे पहले ही लगा रखा था दोस्तों, तो ये मेरा बचते बचते ही मतलब पता नहीं क्यों छूट गया। अब दोस्तों इस तरह से पहले हमको बॉडी पर लगा लेना है दोस्तों। ये दोस्तों हमने अपनी बॉडी पर लगा लिया दोस्तों। इस तरह से दोस्तों लगाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर भी इस तरह से टाँका लगा लेना है दोस्तों। जैसे कि हमने ये दोस्तों हमारे कनेक्शन कंप्लीट होगा। अब दोस्तों हम इसकी एम्पलीफायर की आपको हमिंग को चेक कराते हैं दोस्तों। हमिंग किस तरह होती है, जैसे हमने यहाँ पर अपने प्लग को हम दोस्तों उठा लेते हैं दोस्तों। ये वाला हमारा प्लग है दोस्तों, हम इसको यहाँ पर लगा देंगे दोस्तों लाइट पे। आप देख सकते हो दोस्तों, जिस तरह से आप पहले का भी साउंड सुन के देखना और भी का भी दोस्तों इसमें साउंड सुन के देखना, दोनों के साउंड में दोस्तों फ़र्क है। अब दोस्तों ये हमिंग देखिए, अब आप वॉल्यूम करोगे तभी आपकी हमिंग आएगी। और ये हमिंग जो इसमें सुनने को मिल रही है जो दोस्तों, तो वो हमिंग इसकी आ रही है दोस्तों। अभी इन्वर्टर है, इन्वर्टर हमारी थोड़ा बहुत तो हमिंग करता ही है दोस्तों। ये ट्रांसफार्मर दोस्तों हमारी थोड़ी बहुत हमिंग की आवाज़ में आती है दोस्तों। और दोस्तों जो हमारी हमिंग थी बिल्कुल प्रॉपर ही ख़त्म हो गई है दोस्तों। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक, कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना दोस्तों। और आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो दोस्तों, जिससे कि मैं और अच्छी वीडियो आपको लेके आता रहूँ दोस्तों।